दोस्तों, यह आदमी लकड़ी के मदद से तरह तरह के चीज बनाते रहता था, लेकिन आज कुछ गजब ही हो गया। दरअसल बात यह है कि यह आदमी आज दुकान से घर जाता है, तभी देखता है घर के सारे लोग दुखी होकर बैठे थे। तभी भाई को पता चलता है कि उसका प्यारा टॉमी मर गया। तब यह इसे लकड़ी से बनाने लगता है। ये लगभग होने ही वाला है। उससे पहले बेटा, मैं महादेव हूँ। मुझे देखकर बहुत लोग इग्नोर कर रहा है। तुम अगर मेरा भक्त हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मेरा नाम कमेंट पर लिख कर जाना। में भाई ने लकड़ी का टॉमी बनाकर सभी को खुश कर